क्या आप बार बार की खांसी से परेशान हैं, केमिकल दवाइयों से बचना चाहते हैं? तो आज हम बात करेंगे डॉक्टर सूर्या हर्बल कफ सिरप के बारे में, जो एक नेचुरल और सुरक्षित विकल्प है। खांसी एक आम समस्या है, लेकिन अगर समय पर इस पर ध्यान न दिया जाए तो ये बढ़ सकती है। ऐसे में डॉक्टर सूर्या हर्बल कफ सिरप एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसमें प्राकृतिक जड़ी बूटियों का इस्तेमाल होता है। ये गले की खराश को शांत करता है, बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है, इम्यूनिटी को सपोर्ट करता है, साइड इफेक्ट्स का खतरा कम करता है। इसके प्रमुख घटकों में भृंगी एक एंटी इंफ्लामेटरी और एक्सपेक्टोरेंट है, जो अतिरिक्त कफ को पतला कर बाहर निकालती है और दमे में श्वास नली को खोलती है। लसूड़े का सेवन गले की खराश और सोर थ्रोट को दूर करने में बहुत फायदेमंद है। ये पुरानी खांसी और दमा के लक्षणों को कम करने में भी मदद करता है। सोमलता ये श्वास नली को आराम देकर सांस लेने में सुधार करती है। कंटकारी फेफड़ों से बलगम को बाहर निकालने, श्वसन मार्ग की सूजन कम करने और गले की खराश से राहत दिलाने में मदद करती है, जिससे सूखी और गीली दोनों तरह की खांसी से आराम मिलता है। बांसा खांसी, जुकाम, बलगम और काली खांसी के लिए एक अत्यंत प्रभावी आयुर्वेदिक उपाय है, जो 3 से 7 दिनों में गले के संबंधी खराश व श्वसन संबंधी समस्याओं से राहत दिला सकता है। हंसराज फेफड़े से बलगम को बाहर निकालने और श्वसन तंत्र को मजबूत करने में मदद करता है। काकड़ा सिंगी कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है, गले की जलन शांत करती है और अस्थमा या साइनस जैसी समस्याओं में राहत देती है। अंजीर खांसी में गले की खराश, कफ और सांस की तकलीफ को कम करने में फायदेमंद है। जूफा फेफड़े से बलगम निकालने, गले की जकड़न दूर करने, अस्थमा और प्रदूषण के कारण होने वाली सूखी खांसी में बहुत फायदेमंद है। गुलबनक्षा एक शक्तिशाली एक्सपेक्टोरेंट के रूप में कार्य करता है। ये श्वसन मार्ग में जमे हुए बलगम को ढीला करके बाहर निकालता है और सांस लेने में आसानी करता है। भेड़ा कफ प्रधान विकारों को दूर करने के लिए विशेष रूप से सहायक है। अपामार कषार मुख्य रूप से कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। खांसी के इलाज में नशद्दर एक बहुत ही प्रभावी और आयुर्वेदिक उपाय है, विशेष रूप से जब कफ या बलगम खांसी वाली हो। कायफल खांसी और श्वसन संबंधी समस्याओं के लिए अत्यंत प्रभावी आयुर्वेदिक औषधि है। इसकी गर्म तासीर, कड़वा और तीखा स्वाद फेफड़ों में जमा कफ को बाहर निकालने, गले की खराश को कम करने और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस से आराम दिलाने में मदद करता है। मेंथॉल जो श्वसन संबंधी समस्याओं के लिए बहुत प्रभावी है। कैंफर श्वसन नली को खोलने, छाती की जकड़न को कम करने और गले की खराश में राहत दिलाने में बहुत प्रभावी आयुर्वेदिक औषधि है। ये सभी तत्व मिलकर खांसी और सर्दी में राहत दिलाने में मदद करते हैं। इसे बिल्कुल आसान भाषा में समझे तो हमारा श्वसन तंत्र धूल और धुएं से फेफड़े को बचाने के लिए प्राकृतिक रूप में बलगम बनाता है, लेकिन जब शरीर का संतुलन बिगड़ जाता है तो ये बलगम जरूरत से ज्यादा बनने लगती है या चिपचिपा हो जाती है। ये चिपचिपा पदार्थ की सांस की नलियों में ब्लॉकेज पैदा करता है, जिससे शरीर उसे बाहर निकालने के लिए खांसी का सहारा लेता है। सरल शब्दों में ये आपके शरीर का एक तरीका है ये बताने के लिए कि आपके शरीर के भीतर से सफाई ठीक नहीं हो पा रही है। शुरुआती जुकाम का सही इलाज ना करने से ये क्रॉनिक या पुराना हो जाता है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा इसका लोग फायदा ले सके। और बस इसी संदेश के साथ कि आप सदा स्वस्थ रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुशियां बांटते रहिए, आपसे विदा चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों।